माना पुलिस स्टेशन अंतर्गत आने वाले कुरुम निवासी दुर्योधन खड़से राज काम पर गया हुआ था कि तभी आरोपी छोटू दिलीप सवाड़े भी वहां पहुंचा और उसने दुर्योधन से विवाद करना शुरू किया कहा तूने मुझे रात को क्यों बुलाया था बस इसी बात पर अड़कर उसने लकड़ी के मोटे लट से दुर्योधन पर वार करना शुरू किया और उसने उसके सर पीठ एवं पेट पर कई बार वार करते हुए दुर्योधन को गंभीर रूप से घायल कर दिया दुर्योधन खून से लहु अवस्था में ही घटनास्थल पर पड़ा हुआ था इतना होने पर भी आरोपी छोटू सवाड़े ने दुर्योधन को धमकी देते हुए कहा कि अगर तूने मेरे खिलाफ में शिकायत दर्ज कराई तो तेरे पूरे परिवार को जान से मार दूंगा यह कह कहकर आरोपी घटनास्थल से फरार हो गया इस घटना की खबर जैसे ही परिवार वालों को लगी तो उन्होंने तुरंत ही घायल दुर्योधन को अमरावती जिला सामान्य अस्पताल में भर्ती करवाया अमरावती जिला सामान्य अस्पताल में दो दिन भर्ती रहने के पश्चात डॉक्टर ने उसे ऑपरेशन की सलाह दी जिसके चलते परिवार वालों ने दुर्योधन को तुरंत ही डॉक्टर पंजाबराव देशमुख अस्पताल में भर्ती करवाया जहाँ पर डॉक्टरों ने जांच करने के पश्चात उसका ऑपरेशन किया इस ऑपरेशन में दुर्योधन की दो से तीन अतड़ी नसें बुरी तरह से पेट में ही टूट चुकी थी जिसके चलते डॉक्टर ने उसकी नसें काटकर उसका ऑपरेशन किया फिलहाल दुर्योधन अभी भी पीडीएमसी अस्पताल में भर्ती है और उसका इलाज चल रहा है इस पूरे मामले के संदर्भ में 22 सितंबर को माना पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई गई थी पुलिस द्वारा आरोपी छोटू सवाड़े उम्र बाईस साल निवासी कुरुम के तहत धारा तीन सौ चौबीस सौ चार सौ छह के तहत मामला दर्ज करके जांच शुरू की गई थी लेकिन परिवार वालों का आरोप है कि पुलिस ने अब तक कोई भी कठोर कार्रवाई नहीं की है जिस प्रकार से दुर्योधन गंभीर रूप से घायल हुआ था और उसका ऑपरेशन करना पड़ा वह काफी चिंताजनक बात है इसके फलस्वरूप पुलिस ने अब तक तो आरोपी के खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी चाहिए थी पुलिस द्वारा किसी भी प्रकार की कठोर कार्रवाई नहीं की गई और आरोपी अभी खुलेआम घूम रहा है जिसके चलते हमें गांव जाने में भी डर लग रहा है कि कहीं वह दुर्योधन जैसी अवस्था हमारी भी ना कर दे आपका नाम काम ऐसी

तुमचं काय झालं तुमचं नाव काय काय झालं ताई माझ्या भावाला खूप मारलं कोणी मारलं सावडे वाद कशाबद्दल झाला होता काहीच नाही वा। वाद सकाळी तो, तो उठून फक्त कामावर गेला कामावर आल्यानंतर बाहेर बंदीवर बसला बैलजोळीच्या बस कामावर येऊन मारलं किती वाजताची घटना होती मी घडलं एक दिवस एक दीड वजता से मजे पुराना वाद वाद, काई, काई का ही वाद विवाद का ही असा का प्रकार नाही का तो गावत रहते का तुम्हें गाँव एखाद बाजूलाज रहते का इस संपूर्ण घटनाक्रम में पुलिस द्वारा आरोपी के खिलाफ शिकायत दर्ज कर विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है और इस मामले की जांच माना पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक के मार्गदर्शन में दीपक सोडन के कर रहे हैं विदर्भ न्यूज़ ब्यूरो अमरावती